सिर्फ वो ही पूरा कर पाएंगे जिनकी आंखें और काउंटिंग स्पीड बहुत तेज होगी। तो फिर सबसे पहले बताओ इसमें रेड बर्ड्स कितने बार आए हैं? सिर्फ 3 सेकंड है आपके पास। तो आंसर 6 वाले लाइक करेंगे। अब सेकंड टेस्ट में बताओ येलो बर्ड्स कितने हैं? कौन 3 सेकंड में काउंट कर सकता है? जिसका ये आंसर भी करेक्ट था, अब वो लाइक करेंगे। फाइनल हार्ड टेस्ट का आंसर सबसे तेज आंखों वाला दे सकता है। इसमें पिगी कितनी बार आया है? कमेंट में बताओ। इस चैलेंज को सिर्फ वो ही पूरा कर पाएंगे